हेलो, तो आज हम बात करेंगे कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में, जो कि सिरप को खांसी के प्रॉब्लम में यूज की जाती है और भी कई सारी समस्याओं में प्रयोग की जाती है, जो कि आगे बात करेंगे हम। और किन किन प्रॉब्लम्स में यूज कर सकते हैं, कब और कैसे यूज करना है, क्या इसका प्राइस है, क्या इसके साइड इफेक्ट है, इन सभी के बारे में बात करेंगे हम इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। ये कोरेक्स डीएक्स सिरप जो कि फाइजर कंपनी की है और इसके प्राइस की बात करें तो 132 रुपए है, जो कि 100 ml के पैक में अवेलेबल है। दोस्तों ये सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे बहुत आसानी से मिल जाएगा, तो आप वहां से परचेज कर सकते हैं। चलिए हम बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट के बारे में। यहाँ पे देखते हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेरामाइन। दोस्तों 2 साल्ट से बना है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड है 10 mg और क्लोरोफेरामाइन 4 mg है। दोस्तों कोरेक्स डीएक्स बहुत ही बढ़िया सिरप है, जो कि खांसी को फौरन आराम कर देता है और ये सिरप अल्कोहल और कोडीन फ्री है। चलिए हम बात करते हैं और किन किन प्रॉब्लम्स में यूज कर सकते हैं इस सिरप को। नंबर 1, दोस्तों अगर आपको सूखी खांसी हो तो उसमें कोरेक्स डीएक्स सिरप का यूज कर सकते हैं, आपको कुछ ही देर में आराम कर देगा पीने के बाद। नंबर 2, गले की प्रॉब्लम में, जैसे गले में दर्द हो, गले में खराश हो, गले में जलन से टाइप में हो, तो उसमें भी यूज कर सकते हैं इस सिरप को। नंबर 3, सर्दी खांसी के साथ साथ अगर आपको जुकाम हो, नजला हो, तो उसमें भी यूज कर सकते हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप को। नंबर 4, एलर्जी से होने वाली खांसी, तो उसमें भी यूज कर सकते हैं। नंबर 6, नाक बंद हो तो उसमें भी यूज कर सकते हैं इस सिरप को। तो दोस्तों खांसी के साथ साथ इन सभी प्रॉब्लम्स में यूज कर सकते हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप को। आपको कुछ ही खुराक में आराम मिल जाएगा इस सिरप से। चलिए हम बात करते हैं इसके डोज के बारे में, यूज कैसे करें इस सिरप का। एडल्ट बड़े को 1 चम्मच मतलब 5 ml दिन में 3 से 4 बार यूज कर सकते हैं। कितने बार करना है दोस्तों? दिन में 3 से 4 बार यूज कर सकते हैं, कंडीशन के हिसाब से बड़े को करना है। और चाइल्ड को, छोटे बच्चे को 6 से 12 साल तक को, कितने दोस्तों? 6 से 12 साल तक को 2.5 ml दिन में 2 से 3 बार यूज करवा सकते हैं उसको। ठीक है दोस्तों, इसी तरह यूज करना है। और दोस्तों यूज करने से पहले एक बार डॉक्टर से कंसल्ट जरूर ले लें। दोस्तों आप कभी पहले कोरेक्स सिरप यूज करे होंगे या नाम सुने होंगे, वो बैंड हो गया है क्योंकि उसको मिस यूज करते थे, उसको नशे में यूज करने लगे थे। क्या दोस्तों? उसको नशे में यूज करने लगे थे, इसलिए बैंड हो गया वो। तो उसके बदले ये कोरेक्स डीएक्स निकला है। ये अल्कोहल और कोडीन फ्री युक्त है। चलिए हम बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। बाय दफा किसी को सूट ना करे तो ये दिख सकता है, जैसे कि स्किन रेडनेस, ड्राई माउथ, इनडाइजेस्ट। तो दोस्तों इसमें जो कुछ भी दिखे तो बिल्कुल भी घबराए नहीं, इस सिरप का यूज करना बंद कर दें और डॉक्टर से कांटेक्ट करें। ठीक है दोस्तों, ये थी आज का हमारे वीडियो कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में, जो कि खांसी का बहुत ही बढ़िया सिरप है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।